अभी हमारे एग्जॉस्ट की आवाज़ सुनो। ये छोटी चीज़ें बट है बहुत काम की। इसको गाइस अब इसको लगा के हम देखते हैं अपने एग्जॉस्ट में कि ये कैसी आवाज़ देगा, कि कैसा साउंड आएगा इसका। चैनल को सब्सक्राइब करो पहले, हाँ जल्दी करो। मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते हो, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ये लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया। घंटी हम लेके आ गए हैं एक नया गैजेट छोटा सा, इसका नाम है टर्बो व्हिसल, और ये आती है आपके एग्जॉस्ट साउंड को तेज करने के काम। और इसको हम ट्राई करेंगे अभी अपने एग्जॉस्ट में लगाने के बाद कि कैसे होगी। गाइस लगती कैसे है, इधर देखिए, ये हमारा एग्जॉस्ट है, इसके अंदर लगेगी यहाँ से, ये दो नट होते हैं, इसको अंदर डालने के बाद ऐसे डालने के बाद यहाँ पे फिट होती है। लेकिन ये इसका मुंह थोड़ा छोटा है गाइस, इसलिए ये इसमें नहीं आएगी। फिर हम इसको ऐसे ही ट्राई करेंगे, ऐसे लगा के कि इसकी गाइस अब इसको लगा के हम देखते हैं अपने एग्जॉस्ट में कि ये कैसी आवाज़ देगा, कि कैसा साउंड आएगा इसका। मुझे तो नहीं लगता है इतना खास आएगा, ट्राई करते हैं कैसा साउंड आएगा। वैसे तो मुँह से आ रहा है इसका सीटी, ऐसा करते हैं। देखिए गाइस यहाँ पे ऐसे लग रहा है लेकिन फिट नहीं आ रहा है, क्योंकि ये नट जो होते हैं ये अंदर जाते हैं जब ये टाइट होता है। चलो बाइक स्टार्ट कर ट्राई करते हैं इसको। चलो ऊपर देखा हुआ इससे। गाइस हम अपनी बाइक स्टार्ट करते हैं, पहले न्यूट्रल है। गाइस हम बाइक स्टार्ट कर लिया और अब इसको हम इसमें लगा के देखते हैं इसमें क्या। ये कैसे आई ये कैसे आई कैसे आई इसने देखा तो इसमें कैसे एकदम चिंगारी निकल गई भाई। इसका साउंड तो इतना अच्छा नहीं आ रहा बट बहुत ही ज़्यादा लाउड हो जाता है एकदम। ये देखो अभी हमारे एग्जॉस्ट की आवाज़ सुनो, और इसे लगाने के बाद भाई खतरनाक एकदम भाई। ये छोटी चीज़ें बट है बहुत काम की। इसको फिर से एक बार लगा के ट्राई करते हैं अपनी बाइक में, एकदम खतरनाक। लेकिन गाइस ये हमारे एग्जॉस्ट में फिट नहीं आ रहा, इसलिए हम इसको छोटे साइज़ का मांगेंगे। अभी इसको हम चेंज करेंगे। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस। तो इस टर्बो व्हिसल का साउंड आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। और मेरे हिसाब से तो साउंड इतना खास था नहीं, बट फिर भी हमें बहुत मज़ा आया इसको लगा के ट्राई करने में। तो गाइस मिलते हैं हम आपसे अगली वीडियो में।